वेलकम गाइस, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे आप सब उम्मीद करते हो अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले भाई चैनल को जाकर सब्सक्राइब करके पास में जो नोटिफिकेशन बटन है उसको दबाकर ऑल पे सेट करके अपने भाई को थोड़ा सा सपोर्ट कर लो। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। और जो साउंड है बाइक का नॉइज़ जो आ रहा है वो तो आप लोगों ने सुन ही लिया होगा। तो चलिए उसका सोल्यूशन भी निकालेंगे इस वीडियो में। और साथ ही में वीडियो को अगर अच्छी लगे आप लोगों को तो एक लाइक ठोकना अपने भाई के लिए मत भूलना यार। तो चलिए जो साउंड हमारा आ रहा है आप लोगों ने तो सुन ही लिया होगा, तो किस वजह से आ रहा है और कहाँ से आ रहा है, इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो चलिए देखते हैं। इसके लिए हमको हेड का जो कवर वगैरह जो केम शेफ्ट है उसको निकालना पड़ेगा, क्योंकि इसका फुल इंजन का काम हुआ है। तो चलिए निकालते हैं। तो देखिए भाई वीडियो को थोड़ा सा कट कर दिया है क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा। तो देखिए केम शेफ्ट हम निकाल चुके हैं, ठीक है, केम शेफ्ट निकल चुके हैं। और देखिए इसमें केम शेफ्ट डाला गया था इसके कंपनी का, क्योंकि जेन्युइन पार्ट्स हमारे पास अवेलेबल नहीं था। बहुत ढूंढने की कोशिश की हमने मगर नहीं मिला है भाई। और कस्टमर के भी का भी थोड़ा सा जल्दी था, इसके वजह से हमको लोकल स्पेयर पार्ट्स डालना पड़ा। तो ये भी डालने से पहले भाई मैंने बहुत सारे मैकेनिक से बात किए कि कौन सा लोकल स्पेयर पार्ट्स हमारा अच्छा चलेगा। तो सभी ने बताया कि भाई इसके कंपनी का चलता है, मगर कैसा चलता है क्या चलता है। देखिए 1 घंटा हमारा इंजन फ्री स्टार्ट था, तो 1 घंटे में ही भाई ये कटने लग गया है। ऐसा नहीं है कि इसमें इंजन ऑयल वगैरह सही से सर्कुलेट नहीं हो रहा है, सब कुछ परफेक्ट है एकदम। ऑयल पंप भी एकदम परफेक्ट है, ठीक है। तो ये होता है लोकल स्पेयर पार्ट्स डालने का नतीजा भाई। इसी वजह से मैं कभी भी लोकल स्पेयर पार्ट्स का काम इंजन में नहीं करवाता हूँ, वो चाहे थोड़ा सा लेट ही क्यों ना हो। लेकिन कस्टमर की रिक्वायरमेंट की वजह से उसने बोला कि भाई जो भी है अभी चलाने के लिए डाल दो। मगर क्या है भाई, हमको जब तक सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता ना तब तक हम बाइक को डिलीवर नहीं करते। तो देखिए इसके लिए हमने एक पुराने बाइक से जो केम शेफ्ट लिया है, ये एकदम 100% जेन्युइन केम शेफ्ट है हमारा, ठीक है। और कौन सा बाइक का है ये आपको कमेंट करना है अगर आपको जानना है। तो ये स्टार सिटी का नहीं है कि किसी दूसरे अदर बाइक का है। तो किस बाइक का इसमें लगेगा आपको जानना है अगर, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में आपको रिप्लाई मिल जाएगा, मेरा वादा है भाई। और देखिए जो वाल्व क्लियरेंस को एडजस्ट करते हैं जो बोल्ट होता है हमारा, ये भी कट चुका है। तो इसे भी सही करना है हमको, क्योंकि इसके वजह से भी रॉकर का जो साउंड है, हेड में नॉइज़ आना शुरू होता है। वो भी भाई कैसे, जब आप बाइक को स्टार्ट करोगे, जब ठंड रहेगा, ठंड बाइक में नहीं होगा। कुछ देर बाइक चलने के बाद 2 मिनट 5 मिनट बाइक चलने के बाद धीरे धीरे ये साउंड आएगा। और जितना टाइम तक चलेगा उतना साउंड ज़्यादा होता जाएगा, ठीक है। तो इसे भी हमको सही करना है एकदम परफेक्ट। और मैं हर मैकेनिक, हर भाई जो भाई लोग हमारा बाइक चलाते हैं, सभी से रिकमेंड करूँगा कि बाइक इंजन में कभी भी लोकल स्पेयर पार्ट इंजन का काम जब भी करते हैं आप, लोकल क्लच प्लेट तो एकदम घटिया होता है, ठीक है। लोकल काम कुल मिला के नहीं करवाना है, ठीक है। ये बात दिमाग में घुसा लो भाई, नहीं तो आपका पैसा ही बर्बाद होगा और कुछ नहीं। देखिए ये जो लोकल केम शेफ्ट लाया है, इसमें डाले थे ये हमारी तरफ से, हमको ये पैसा देना पड़ेगा भाई। इसलिए देखिए साउंड को सुन लीजिए, अभी साउंड कैसा है। तो देखिए भाई लोग, साउंड में डिफरेंस तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा। और नया इंजन का काम होने के बाद साउंड थोड़ा सा इधर उधर रहता है। रॉकर वगैरह जब इसका 500 किलोमीटर के बाद रॉकर वगैरह सब कुछ सेट होगा, इसका भी साउंड मस्त हो जाएगा भाई। और मोबाइल से जब रिकॉर्डिंग करते हैं उस दौरान साउंड थोड़ा सा नॉइज़, आपको सही जो साउंड होता है वो पता कभी भी नहीं चलता है, ठीक है। इस बात को ध्यान देना है आपको। और जो नया इंजन है इसमें थोड़ा सा नॉइज़ इधर उधर रहता ही है भाई। जब इंजन हमारा फ्री हो जाएगा ये सारा नॉइज़ हमारा चला जाएगा, एकदम परफेक्ट हो जाएगा बाइक हमारा, ठीक है। तो कुल मिला के बात ये है कि भाई वीडियो को लाइक करना है आप लोगों को अच्छी लगे तो। और लोकल काम कभी भी बाइक इंजन में नहीं करवाना है, नहीं तो पैसा आपका बर्बाद होगा ही होगा। तो
तो भाई इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे दूसरी वीडियो में। हर हर महादेव।